Dear students, in this lecture we continue topic line integral of a vector point function f on curve C. We have already discussed in the last lecture line integral of a vector point function f on curve C is given by C f dot dr. It is just a representation of a line integral of a vector point function on a curve C that can be written as f dot dr by dt dt. Now we write line integral of a vector point function on curve C in component form. Suppose in component form, let say f vector is equal to f1 I plus f2 j plus f3 k, where f1, f2 and f3 are function of a variable x, y and z. And say r vector भी r vector क्या represent करता है यहाँ पर r vector represent the position vector of any point on the curve. उस curve पर कोई भी arbitrary point है उसको position vector को represent करता है. Let r vector is equal to x I plus y z plus में z k और dr by dt from that dx by dt I plus dy by dt j plus dz by dt k, because here we take x y z are the function of parameter t. So therefore that equation 1 can also be written as say C replacing f vector by f1 I plus f2 j plus f3 k and dr by dt by dx by dt I plus dy by dt j plus dz by dt k. So we have say f1 I plus f2 j plus f3 k dot dx by dt I plus dy by dt j plus dz by dt k dt. So from this we have f1 dx by dt plus f2 dy by dt plus f3 dz by dt are into me dt. That term can also be written as f1 dx plus f2 dy plus f3 dz. It is just representation. It is f1 dx plus f2 dy plus f3 dz. Z is the representation of that term. It does not mean इसका मतलब ये नहीं है कि आप समझो कि इसको dt से dt cancel कर दिया, यहाँ से dt dt को कट कर देगा, यहाँ ये dt से dt को ठीक करेगा. No, ये just इसके लिए क्या है, एक representation है कि that term can also be written as f1 dx plus f2 dy plus f3 dz. So therefore we have f dot dr is equal to integral over curve C f1 dx plus f2 dy plus f3 dz. Now discuss some definition of a closed curve and simple closed curve. A curve is said to be a closed curve. किसी भी curve को आप closed curve कब कहेंगे, जब उसका initial और final जो terminal point होंगे, initial और final point आपस में क्या कर जाए, coincide कर जाए, तो वो curve हमारा क्या कहलाएगा, closed curve. In case initial and final points कंसाइड ऑफ ए करव इज कॉल्ड ए क्लोज करव. और सिंपल क्लोज करव का मतलब है ए क्लोज करव विच डज नॉट, ए क्लोज करव विच डज नॉट इंटरसेक्ट इट सेल्फ एनीवेयर. एक क्लोज करव हो बट वो अपने आप को कहीं भी इंटरसेक्ट नहीं करता हो, दैट करव इज कॉल्ड द सिंपल क्लोज करव. फॉर एग्जाम्पल दैट इज से फ्रॉम दिट इट इज द इनिशियल पॉइंट and it is the final point. Initial and final point coincide here, so it is a simple closed curve. From that, if we rotate this, it is also a closed curve. Here initial and final point coincide, but these intersect itself at one point, so it is not a simple closed curve. It is a closed curve but not a simple closed curve. Samajh mein aaya students? क्लोज करव का मतलब है कि जहाँ पर इनिशियल और फाइनल पॉइंट उस करव के कंसाइड कर जाए. और सिंपल क्लोज करव का मतलब है कि ऐसा क्लोज करव विच डज नॉट इंटरसेक्ट इटसेल्फ एनीवेयर. नेक्स्ट वी डिस्कस द डेफिनेशन ऑफ सर्कुलेशन. व्हाट इज द मीनिंग ऑफ द सर्कुलेशन. अगर जो करव सी है, अब तक हम करव की बात कर रहे थे कि हम लाइन इंटीग्रल ऑफ ए वेक्टर पॉइंट फंक्शन अलोंग ए कर्व सी, अगर वो कर्व सी क्या हो जाए, सिंपल क्लोज कर्व हो जाए, तो जो लाइन इंटीग्रल होगा दैट इज कॉल्ड द सर्कुलेशन ऑफ लाइन इंटीग्रल. से वी से
it is a circulation. If C is a simple closed curve, C is a simple closed curve, that is a curve which do not intersect itself anywhere, then the tangent line integral, then the line integral of F around C is called the circulation of F about C. Means पहले वाले टॉपिक्स में अगर कर्व की टाइप सिंपल क्लोज कर्व हो जाए तो उस लाइन इंटीग्रल को क्या बोल देते हैं, सर्कुलेशन बोल देते हैं, एंड इट इज डिनोटेड बाय दैट सिंबल. दैट सिंबल इज यूज्ड फॉर सर्कुलेशन. सर्कुलेशन मतलब जो कर्व आपके पास सी है, वो कर्व की जो नेचर है वो किस टाइप की है, वो कर्व हमारे पास सिंपल क्लोज कर्व दे रखा है. अगर क्लोज अगर कर्व की जो नेचर है अगर वो सिंपल क्लोज कर्व है तो वी यूज दैट नोटेशन. दैट नोटेशन दैट सिंबल यूज फॉर सर्कुलेशन. दैट कैन बी रिटन एज से सी एफ डॉट डी आर बाई डी टी, एंड दैट ऑल्सो कैन बी रिटन एज एफ वन डी एक्स प्लस एफ टू डी वाई प्लस एफ थ्री डी जेड. ये हम पीछे वाले टॉपिक में डिस्कस कर चुके हैं कि ये टर्म इस फॉर्म में भी लिखी जा सकती है. ओके, नाउ वी डिस्कस नेक्स्ट टॉपिक. से वर्क डन बाई ए फोर्स. नेक्स्ट टॉपिक वर्क डन बाई ए फोर्स. ये टॉपिक हम ऑलरेडी स्टार्टिंग में डिस्कस भी कर चुके हैं. इस टॉपिक में क्या होता है कि एक कर्व है हमारे पास, एक कर्व सी है, ए पॉइंट ए से लेकर पॉइंट बी तक. हम इस कर्व पर कोई भी एक अर्बिटरी पॉइंट पी एज्यूम करते हैं या लेट एज्यूम किया. इस पोजीशन वेक्टर ऑफ पॉइंट पी फ्रॉम ओ ए फिक्स पॉइंट तो विच इज इक्वल टू से आर वेक्टर, एंड दैट लाइन रिप्रेजेंट द टेंजेंट वेक्टर. ये क्या रिप्रेजेंट करती है, टेंजेंट वेक्टर ऑन दैट कर्व. Tangent vector on that curve, and F is any force. F is any force acting at point P. F is any force acting at point P. Suppose assume कर लेते हैं कि हमारे पास कोई भी एक bead है या कोई भी एक ring है जिसको हम इस curve के along move करना चाहते हैं, मतलब point A से point B तक हम उसके पास लेके जाना चाहते हैं. तो उस रिंग को या बीड को जब पॉइंट ए से लेकर बी तक लेके जाएंगे तो हम उसके ऊपर क्या अप्लाई करेंगे, एक एक्सटर्नल फोर्स अप्लाई करेंगे. तो हमने तो ये पॉइंट मान लिया कि अब आपके पास रिंग यहाँ पर है और यहाँ पर हमने क्या अप्लाई कर दिया, फोर्स अप्लाई कर दिया. जो फोर्स है, फोर्स का जो इफेक्ट होगा भी इसको रिंग को मूव करने के लिए अलोंग द कर्व, वो किसके अलोंग होगा, टेंजेंट टू द कर्व होगा. मीन्स देर इज नो इफेक्ट टू परपेंडिकुलर टू टू दैट पॉइंट इन इन दैट डायरेक्शन है. तो फोर्स का जो टोटल इफेक्ट होगा, जो फोर्स के द्वारा जो एक्चुअल वर्क डन होगा टू मूव द रिंग अलोंग द कर्व इज वो हमारा टेंजेंट के अलोंग होगा. तो देर इज नो वर्क डन इन दैट डायरेक्शन. सो टोटल एक्चुअल वर्क डन, तो जो एक्चुअल वर्क डन होगा हमारा किस डायरेक्शन में होगा, इफेक्ट ऑफ फोर्स अलोंग द टेंजेंट वैक्टर. अलोंग द टेंजेंट वैक्टर, तो इफेक्ट ऑफ फोर्स अलोंग द टेंजेंट वैक्टर हमारे पास क्या होगा, प्रोजेक्शन ऑफ एफ ऑन दैट यूनिट टेंजेंट वैक्टर. प्रोजेक्शन ऑफ एफ अलोंग दैट टेंजेंट वैक्टर दैट इज इक्वल टू फोर्स. एंड जब ये फोर्स इस रिंग को पॉइंट ए से लेकर बी तक मूव कर रहा है तो इस फोर्स की वजह से ये मान लेते हैं कि वो उसको कितने डिस्टेंस पे मूव कर देता है, डिस्प्लेसमेंट हम क्या ले लेते हैं, डी एस. और जो वर्क डन होता है, वर्क डन की जो डेफिनेशन होती है वो हमारे पास क्या होती है, फोर्स इंटू में डिस्प्लेसमेंट. फोर्स इंटू में डिस्प्लेसमेंट हम इस कंसेप्ट का यूज करेंगे इस आर्टिकल में. लेट कर लेते हैं, लेट सी बी एनी कर्व ज्वाइनिंग पॉइंट ए टू बी. सी हमारे पास कोई भी एक कर्व है जो पॉइंट ए से लेकर पॉइंट बी को ज्वाइन करता है. लेट अस कंसीडर ए पार्टिकल एट पॉइंट पी ऑन द कर्व. इस कर्व पी पर हमने कोई भी एक पॉइंट कंसीडर किया से पी, तो देयरफॉर पोजीशन वेक्टर ऑफ पॉइंट पी इज गिवन बाय आर वेक्टर विच इज इक्वल टू एक्स आई प्लस वाई जे प्लस में जेड के कैप, वेयर एक्स वाई जेड आर द फंक्शन ऑफ पैरामीटर टी. तो देयरफॉर ये कोई भी कर्व है, ये इसके ऊपर पी पॉइंट पर कोई भी पोजीशन वेक्टर है, तो यहाँ पर इसके अलोंग जो टेंजेंट होगा, तो टेंजेंट को किससे रिप्रेजेंट करेंगे, इक्वेशन ऑफ द टेंजेंट इज डिनोटेड बाय डी आर बाय डी टी. तो देयरफॉर डी आर बाय डी टी इज द टेंजेंट वेक्टर टू द कर्व सी, टू द कर्व सी एट पॉइंट पी इफ एस. अगर हम ये मान लें कि एस इज द आर्क लेंथ, ये जो आर्क लेंथ है हमारे पास वो क्या है हमारे पास एस. If S is the arc length of that curve, if S is the arc length of that curve, then dr by ds, हम dr by ds से क्या represent करना चाह रहे हैं, then dr by ds represent a unit vector along the tangent to the curve C at point P. At point P, unit vector क्या होगा, P point पर along the tangent.
अलोंग द टेंजेंट, टेंजेंट ये है, इसके अलोंग यूनिट वेक्टर क्या होगा, इसके अलोंग ये पी पॉइंट है, ये हमारे पास क्या है टेंजेंट वेक्टर, इसके अलोंग टेंजेंट वेक्टर क्या होगा, ए वेक्टर डिवाइड बाई इट्स मैग्नीट्यूड, वो हमारा क्या कहलाएगा यूनिट वेक्टर, और उसको हम किससे रिप्रेजेंट करना चाह रहे हैं डी आर बाई डी एस से, तो देन डी आर बाई डी एस रिप्रेजेंट ए यूनिट वेक्टर अलोंग द टेंजेंट टू द कर्व सी एट पॉइंट पी, तो दैट इज डी आर बाई डी सी ए वेक्टर डिवाइड बाई इट्स मैग्नीट्यूड। सपोज ए फोर्स एफ, सपोज ए फोर्स एफ एक्ट अपॉन ए पार्टिकल एट पॉइंट पी एंड पार्टिकल इज डिस्प्लेस्ड अलोंग अ पाथ सी ऑफ आर्क लेंथ एस, मीन्स इस पॉइंट पी पे हमने क्या अप्लाई कर दिया, एक फोर्स अप्लाई कर दिया जो यहाँ पर उस पार्टिकल को पॉजिटिव डायरेक्शन ऑफ एस, इंक्रीजिंग डायरेक्शन ऑफ एस मूव करना चाहता है, मतलब हमने इस पी पॉइंट पर, इस पी पॉइंट पे हमने फोर्स अप्लाई कर दिया और ये फोर्स इस पार्टिकल को आगे ले जाना चाहता है, मान लिया कि वो उसको कितने डिस्टेंस पर लेकर चला गया है, डीएस डिस्टेंस पर लेकर चला गया है, तो देयर फोर तो दैट इज एक्चुअल वर्क डन, तो एक्चुअल वर्क डन अलोंग द डायरेक्शन ऑफ टेंजेंट वेक्टर है, तो जो टोटल वर्क डन किस डायरेक्शन में हुआ, जब फोर्स अप्लाई किया और जो भी पार्टिकल था वो मूव कर रहा है इस डायरेक्शन में, मतलब जो टोटल वर्क डन है वो इस टेंजेंट वेक्टर की डायरेक्शन में किया गया है, तो टोटल वर्क डन एक्चुअल वर्क डन अलोंग द डायरेक्शन ऑफ द टेंजेंट वेक्टर, तो विच इज इक्वल टू द प्रोजेक्शन ऑफ एफ वेक्टर, विच इज इक्वल टू कितना वर्क डन होगा इस एफ वेक्टर की वजह से इस डायरेक्शन की ओर पे, तो कंपोनेंट ऑफ एफ वेक्टर अलोंग दैट टेंजेंट वेक्टर, कंपोनेंट ऑफ एफ वेक्टर अलोंग टेंजेंट वेक्टर मींस प्रोजेक्शन ऑफ एफ वेक्टर, प्रोजेक्शन ऑफ एफ वेक्टर अलोंग द टेंजेंट वेक्टर विच इज इक्वल टू, हमें ऑलरेडी पता है कि अगर हमारे पास दो वेक्टर हैं ए एंड बी, तो प्रोजेक्शन ऑफ ए ऑन बी क्या होता है ए डॉट बी अपॉन मैग्नीट्यूड ऑफ बी, तो देयर फोर इस एफ वेक्टर का टेंजेंट वेक्टर के अलोंग क्या इफेक्ट हुआ, मतलब कंपोनेंट ऑफ एफ वेक्टर अलोंग टेंजेंट वेक्टर इज इक्वल टू एफ डॉट डॉट एफ डॉट बी, बी वैक्टर का काम कौन कर रहा है डी आर बाई डी टी, एफ डॉट डी आर बाई डी टी डिवाइड बाई मैग्नीट्यूड ऑफ बी, तो मैग्नीट्यूड ऑफ डी आर बाई डी टी, ये तो हमारा होगा टोटल इफेक्ट ऑफ फोर्स, टोटल इफेक्ट ऑफ फोर्स अलोंग टेंजेंट वर्क, और कितना डिस्टेंस उसने ट्रेवल किया यहां से लेकर यहां तक चला गया, और उस डिस्टेंस को हमने क्या मान लिया है डीएस, तो दैट इज एक्चुअल वर्क डन अलोंग द डायरेक्शन ऑफ टेंजेंट वेक्टर डी आर बाई डी टी इज इक्वल टू प्रोजेक्शन ऑफ एफ ऑन डी आर बाई डी टी दैट इज इक्वल टू फोर्स इनटू में डिस्प्लेसमेंट विच इज इक्वल टू डीएस, हमें पता है कि जो वर्क डन होता है वो किसके इक्वल होता है फोर्स इनटू में डिस्प्लेसमेंट, तो देयर फॉर एफ प्रोजेक्शन ऑफ एफ ऑन डी आर बाई डी टी कैन बी रिटन एज ए डॉट बी अपॉन मैग्नीट्यूड ऑफ बी इनटू में डीएस एफ, और जो ये टर्म है डी आर बाई डी टी बाई मैग्नीट्यूड ऑफ डी आर बाई डी टी, इसको किससे रिप्लेस कर सकते हैं डी आर बाई डी एस से, तो एफ डॉट डी आर बाई डी एस इज इक्वल टू डी एस विच इज इक्वल टू एफ डॉट डी आर, ये इस टर्म को लिखने की जस्ट एक रिप्रेजेंटेशन है, इसका मीनिंग ये नहीं है कि आप डी एस को डी एस से कट करके एफ डॉट डी आर लिख रहे, नहीं, इट इज जस्ट रिप्रेजेंटेशन ऑफ एफ डॉट डी आर, तो देयर फॉर टोटल वर्क डन अलोंग द कर्व सी, तो पूरे कर्व के क्रोस्पॉन्डिंग कितना वर्क डन होगा, अभी इस जो पार्ट हमारे पास इसको हम क्या कर देते हैं इंटीग्रेट कर देते हैं अलोंग द कर्व सी एफ डॉट डी आर, दैट गिव द टोटल वर्क डन अलोंग द कर्व सी। ओके स्टूडेंट्स, नाउ वी डिस्कस सम न्यूमेरिकल क्वेश्चन नंबर 7 फ्रॉम एक्सरसाइज 5.2, फाइंड द वर्क डन इन मूविंग ए पार्टिकल इन ए फोर्स फील्ड एफ विच इज इक्वल टू 3x² i कैप प्लस 2xz - yj कैप प्लस zk कैप अलोंग द लाइन ज्वाइनिंग द पॉइंट 0 0 0 2 2 1 3। हमारे पास एक वेक्टर पॉइंट फंक्शन दे रखा है और एक कर्व दे रखा है, और वो कर्व क्या है इन दो पॉइंटों को ज्वाइन करने से बनता है, तो दो पॉइंटों को ज्वाइन करने से कर्व क्या बनेगा आपके पास एक स्ट्रेट लाइन बनेगी, लेकिन कोई किस में है वो स्ट्रेट लाइन इन द 3D, तो हमें निकालना क्या है वर्क डन निकालना है, तो वर्क डन निकालने के लिए हमारे पास गिवन है एफ फैक्टर की इक्वेशन लिख दी 3x² i कैप प्लस 2xz - yj कैप प्लस zk कैप, और वी नो दैट इक्वेशन ऑफ ए लाइन ज्वाइनिंग टू पॉइंट इन 3D, 3 डायमेंशंस में, अगर आपके पास दो दो पॉइंट दे रखे हैं x1, y1, z1 और x2, y2, z2, तो इक्वेशन ऑफ लाइन ज्वाइनिंग दिस टू पॉइंट इज x-x1 / x2-x1 इक्वल टू y-y1 / y2-y1 इक्वल टू z-z1 / z2-z1, तो यूजिंग दिस कंसेप्ट
we have the equation of a line joining these two points, which is equal to x by 2 equal to y by 1 is equal to z by 3. ये तीनों टर्म जब आपस में इक्वल हैं तो इसका मतलब वो आपस में किसी न किसी एक नंबर के इक्वल होंगी. तो वो नंबर हमने क्या मान लिया से टी, मतलब एक पैरामीटर के इक्वल होगी. वो पैरामीटर हमने क्या ले लिया से टी. फ्रॉम दिस वी ऑब्जर्व दैट x इज इक्वल टू 2t. फ्रॉम दिस वी ऑब्जर्व दैट y इज इक्वल टू tt. फ्रॉम दिस वी गेट z इज इक्वल टू 3t. तो x इज इक्वल टू 2t, y इज इक्वल टू t एंड z इज इक्वल टू 3 रिप्रेजेंट द पैरामीट्रिक इक्वेशन ऑफ द स्ट्रेट लाइन. आ गया सेम प्रोसेस है जो आपने पहले भी क्वेश्चन किए थे कि पोजीशन वेक्टर ऑफ एनी पॉइंट ऑन द लाइन इज गिवन बाय आर वेक्टर इज इक्वल टू एक्स आई प्लस वाई जे कैप प्लस जेड के कैप. नाउ कन्वर्टिंग दैट पोजीशन वेक्टर इन पैरामीट्रिक फॉर्म रिप्लेसिंग एक्स बाय 2t वाई बाय टी जेड बाय 3t वी गेट दिस. डिफ्रेंशिएटिंग दैट टर्म विद रिस्पेक्ट टू टी वी हैव दिस. नाउ राइटिंग द एफ वैक्टर. नाउ राइटिंग f vector in also in parametric form replacing x, y and z by 2t, t and 3t and we get the f vector in the parametric form. And also in the last article we have discussed the work done in moving a particle in force field from point 000 to 2,1,3 is given by f dot dr. f dot dr which can be written as f dot dr by dt into my dt अलोंग द कर्व. हमने क्या देखा इक्वेशन ऑफ ए लाइन ज्वाइनिंग दिस. तो यहाँ पर एक्स कहाँ से कहाँ तक वैरी कर रहा है, जीरो से लेकर टू टी. एक्स कहाँ से कहाँ तक वैरी कर रहा है, जीरो से लेकर टू टी. बट एक्स खुद किसके बराबर है, टू टी. तो इसका मतलब टू टी कहाँ से कहाँ तक वैरी कर रहा है, जीरो से लेकर टू टी टू. तो देयर फोर टी वैरीज फ्रॉम जीरो टू वन. ऑल्सो आप यहाँ से भी देख सकते हैं, वाई के कोरस्पॉन्डिंग भी देख सकते हैं. वाई कहाँ से कहाँ तक वैरी कर रहा है, जीरो से लेकर वन तक. वाई खुद किसके बराबर है, टी. तो इसका मतलब टी भी कहाँ से कहाँ तक वैरी करेगा, जीरो से लेकर वन तक. अब जेड की कोरस्पॉन्डिंग भी देख सकते हैं, जेड कहाँ तक वैरी करता है, जीरो से लेकर थ्री तक. तो जेड को रिप्लेस कर दोगे थ्री टी से, तो मतलब थ्री टी कहाँ से कहाँ तक वैरी करता है, जीरो से लेकर थ्री तक. तो इसका मतलब टी कहाँ तक वैरी करेगा, जीरो से लेकर वन तक. तो सिंस एक्स वैरीज अलोंग अलोंग लाइन फ्रॉम जीरो टू टू, तो और बट एक्स खुद किसके इक्वल है, एक्स हमारे पास टू टी के इक्वल है. तो देयर फोर 2t is greater than equal to 0, less than equal to 2. This implies t is greater than equal to 0, less than equal to 1. So therefore, t varies along line from 0 to 1. So therefore, t is line ke corresponding kahan se kahan tak vary karta hai, 0 se lekar 1 tak. So therefore, we have work done. So therefore, work done kiske equal ho jayega? Cf dot dr, f ki value put kar di. और एफ डॉट डी आर किसके इक्वल था, डी आर बाई डी टी. डी आर बाई डी टी की वैल्यू पुट कर दी, डी टी. इन दोनों की डॉट प्रोडक्ट अप्लाई कर दिया, लिमिट जीरो टू वन लिया. आफ्टर सिंप्लीफाइंग जब हम इसको सोल्व करते हैं तो वी गेट द रिक्वायर्ड रिजल्ट, रिक्वायर्ड आंसर. नाउ वी डू सम नेक्स्ट क्वेश्चन, से क्वेश्चन नंबर 10. इन क्वेश्चन नंबर 10 शो दैट हमसे पूछा गया है कि इंटीग्रल और इस सिंबल के साथ है. ये सिंबल किस चीज़ को रिप्रेजेंट करता है, सर्कुलेशन को रिप्रेजेंट करता है. सर्कुलेशन का मतलब जो हमारे पास कर्व दे रखा होगा वो कर्व क्या होगा, सिंपल क्लोज कर्व है. तो शो दैट दिस आर डॉट डी आर अलोंग द सर्कल. सर्कल क्या होता है आपके पास, एक सर्कल जो होता है वो हमारे पास क्या होता है, एक सिंपल क्लोज कर्व होता है. तो सर्कल सी विच इज गिवन बाय, या इक्वेशन ऑफ सर्कल इज गिवन बाय एक्स स्क्वायर प्लस वाई स्क्वायर इज इक्वल टू ए स्क्वायर, जेड इज इक्वल टू जीरो इज जीरो. मतलब इस सर्कुलेशन की वैल्यू, मतलब इस इंटीग्रल की जो वैल्यू है वो हमें क्या शो करनी है कि वो क्या आ जाए हमारे पास, जीरो. तो सिंपल क्वेश्चन है, इक्वेशन ऑफ द सर्कल आपको दे रखी है एक्स स्क्वेयर प्लस ए स्क्वेयर, एक्स स्क्वेयर प्लस वाई स्क्वेयर इज इक्वल टू ए स्क्वेयर एंड जेड की वैल्यू क्या है, जीरो. तो पैरामीट्रिक इक्वेशन ऑफ द सर्कल क्या होती है, एक्स इज इक्वल टू आर कोस थीटा. आर का काम किससे लेंगे, ए से. थीटा की बजाय हम क्या लिख लेते हैं, टी. तो देयर फोर एक्स इज इक्वल टू ए कोस टी, y इज इक्वल टू ए साइन टी और z इज इक्वल टू जीरो. ये क्या रिप्रेजेंट करता है, x इज इक्वल टू ए कोस टी, y इज इक्वल टू ए साइन टी और z इज इक्वल टू जीरो रिप्रेजेंट द इक्वेशन ऑफ द सर्कल इन पैरामीट्रिक फॉर्म. और t कहाँ तक लाई करेगा, सर्कल में थीटा, जीरो टू टू पाई. इसका मतलब t कहाँ तक वेरी करता है, जीरो से लेकर टू पाई. तो इस कर्व के कोरस्पॉन्डिंग t वेरीज फ्रॉम जीरो टू टू पाई. नाउ आगे आपको पता है कि पोजिशन वैक्टर ऑफ एनी पॉइंट ऑन द कर्व, कर्व मीन सर्कल, इज गिवन बाई एक्स आई प्लस वाई जी प्लस जेड के. पुटिंग द वैल्यू ऑफ एक्स, एक्स खुद किसके बराबर है, ए कोस टी के. पुटिंग द वैल्यू ऑफ वाई, ए साइन टी. पुटिंग द वैल्यू ऑफ जेड, जीरो. वी गेट फ्रॉम दिस आर
डिफ्रेंशिएटिंग विद रिस्पेक्ट टू टी, दिस एफ वैक्टर खुद किसके इक्वल है, एफ डॉट डी आर होता है एफ डॉट डी आर, बट एफ वैक्टर खुद किसके इक्वल दे रखा है, आर वैक्टर के, तो देयर फोर एफ वैक्टर इज इक्वल टू आर वैक्टर, और आर वैक्टर खुद किसके इक्वल है, इस टर्म के इक्वल है, ए कोस टी आई ए साइन टी जे प्लस में जीरो. पुटिंग दिस वी नो दैट सर्कुलेशन ऑफ एफ डॉट डी आर विच कैन बी रिटन एज, एयर एफ खुद किसके इक्वल है, आर के, आर डॉट डी आर, आर डॉट, और इसको क्या लिख सकते हैं, डी आर बाई डी टी इंटू में डी टी. पुटिंग द वैल्यू ऑफ आर फ्रॉम दिस, पुटिंग द वैल्यू ऑफ आर फ्रॉम दिस हेयर, पुटिंग द वैल्यू ऑफ डी आर बाई डी टी फ्रॉम दिस हेयर, आर यहाँ पर भी है, पुटिंग द वैल्यू ऑफ आर, पुटिंग द वैल्यू ऑफ डी आर बाई डी टी एंड फ्रॉम दिस डूइंग देयर स्केलर प्रोडक्ट, आई के साथ होगी तो ये बनेगा माइनस ए स्क्वेयर कोस टी साइन टी, ये बन जाएगा आपके पास ए स्क्वेयर साइन टी कोस टी जीरो जीरो, ये आपस में कैंसिल आउट, तो दैट इन वैल्यू इज इक्वल टू जीरो. यही हमें शो करना था कि जो ये सर्कुलेशन है इसकी वैल्यू क्या आ जाए, जीरो. ओके स्टूडेंट्स, थैंक यू.